Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, again one more lecture. Know yourself. आज आपके लिए 5 क्वेश्चंस हैं. एक ये कि ये अंगड़ाई क्या होती है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रेचिंग द लिम्स. नंबर 2 है कि हमारे स्टमक में अक्सर बर्पिंग साउंड, गुड़गुड़ की आवाज़ पैदा होती है. तो ये क्या होती है. तीसरा ये है कि हमारे आर्म पिट में यानी बगल में बदबू आ जाती है, तो ये क्यों आती है. उसके अलावा हमारे मुंह में बदबू आ जाती है, वो क्यों आती है. और फिफ्थ क्वेश्चन है कि हमें हिचकी या हिकअप जो है ना वो क्यों होती है. आज ये 5 क्वेश्चन आपको बताने लगा हूँ. पहला क्वेश्चन ये कि अंगड़ाई जो हम पूरा जब इन द मॉर्निंग टाइम व्हेन वी गेट अप, तो हम वी स्ट्रेच द होल लिम्स, ऑल द लिम्स. तो हम कहते हैं ना, एक्चुअली ये जो अंगड़ाई है ना, ये हमारी पूरी बॉडी की यॉर्निंग है. मैंने यॉर्निंग के बारे में पहले भी आपको बताया. तो होता ये है कि सुस्ती की वजह से, नींद की वजह से हमारी पूरी बॉडी के जितने भी लिम्स हैं, अज़ा हैं, वो ढीले हो जाते हैं और हमारी कैपिलरीज बंद हो जाती हैं. तो हम फिर ऐसे अंगड़ाई लेते हैं जिससे हमारी तमाम कैपिलरीज में प्रेशर पड़ता है और वो खुल जाती हैं और हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम जो है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, वो हमारा बेटर हो जाता है और हम इजी फील करते हैं. दूसरा ये कि हमारे जो बगल में आर्म पिट में जो बैड स्मेल आती है, तो वो क्या है. देखें, हमारे आर्म पिट में हमारे जिसम बॉडी में पर्सपिरेशन ग्लैंड्स हैं. बैक्टीरिया भी वहां पे मौजूद होते हैं. तो बैक्टीरिया उस पर्सपिरेशन ग्लैंड से जब हमारे पसीना आता है, दे टेक फूड फ्रॉम देम और देन एक्सट्रैक्ट सच सब्सटेंसेस दैट प्रोड्यूस बैड स्मेल. तो बैक्टीरिया वहां पे मौजूद होते हैं बगल में, वो उससे उस पसीने से खुराक हासिल करते हैं और फिर वो कुछ ऐसी बदबूदार चीजें जो है ना वो रिलीज करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं कि जिससे हमारे बॉडी पर, हमारी बगल में बदबू पैदा हो जाती है. तीसरा क्वेश्चन ये है कि अक्सर हमारे मुंह से बदबू आती है, बैड स्मेल आती है. उसकी क्या रीजन है. अक्सर आपने लोगों को देखा होगा कि उनके मुंह से मुसलसल आती है. एक्चुअली इफ आवर स्टमक इज अपसेट, सोलोबैक्टीरियम, ये भी एक बैक्टीरिया की किस्म है, दे स्टे ऑन आवर टंग एंड प्रोड्यूस बैड स्मेल. तो अच्छा, इसकी और भी रीजन है, जैसे गम डिजीज है, जैसे प्लाक है, खुश्क मुंह भी इसकी रीजन होती है. ज़्यादा स्पाइसी खाने खाने से, कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से हमारे स्टमक में एसिडिटी बढ़ जाती है. फिर मुंह का फ्लॉस ना करने से मुंह में बदबू आ जाती है, क्योंकि जो ज़रात हैं, पार्टिकल्स हैं, ये दांतों के दरमियान में पड़े पड़े गल सड़ जाते हैं और बदबू देने लग जाते हैं. फिर वहाँ पे बैक्टीरिया भी ग्रोथ करते हैं और बदबू देते हैं. गोया अगर हम मिसवाक करें 5 टाइम, अगर हम 2 से 3 दफ़ा अगर हम ब्रश करें और अच्छा पेस्ट यूज़ करें, अगर हम फ्लॉस करें दांतों के, क्योंकि दांतों के दरमियान में कोई चीज़ नहीं रहनी चाहिए, तो हमारे मुंह में फिर बदबू पैदा नहीं होगी. दूसरा, मुंह को अपने खुश्क नहीं रखना. बात ये होता है कि मॉर्निंग टाइम जब हम उठते हैं ना, हमारे मुंह में बदबू होती है क्योंकि हम अंदर से पूरा सांस ले रहे होते हैं और कमरों में मोस्टली हम सोते हैं और अक्सर ये होता है कि ऑक्सीजन कम और कार्बन डाइऑक्साइड CO2 हम ज्यादा ले रहे होते हैं, तो ये सब चीजें फिर हमारे मुंह में बदबू पैदा कर देती है. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हमारे हिचकी क्यों आती है. देखिए, जिसको हिकअप कहते हैं, जब ज्यादा हवा लंग्स में चली जाती है तो जो हमारा रेस्पिरेटरी कैनॉल है उसका मुंह बंद हो जाता है. अब मजीद हवा इसमें दाखिल नहीं हो सकती और हमें तो ऑक्सीजन चाहिए. इससे फिर हमें हिचकी हिचकी आने लग जाती है. तो अगर हम उसी वक्त पानी पी लें या एकदम हमें कोई खौफ आ जाए, बाजू का है ना, फियरफुल बन जाते हैं, हो जाए, जुबान हम जोर से खींचें, लीमू खाएं, गरारे करें, इस तरह के टोटकों से हिचकी बंद हो जाती है. तीसरा क्वेश्चन ये कि हमारे मुंह में, हमारे मैदे में, स्टमक में जो अक्सर बर्पिंग साउंड पैदा होती है या रम्बलिंग साउंड जिसको कहते हैं, ये क्यों पैदा होती है. देखिए, अगर हम जरूरत से ज्यादा खाना मुसलसल रोज खाएं तो काफी खाना मैदे में जमा रहता है. ये पहला खाना हजम नहीं होता, हमने दूसरा खाना खा लिया, तो इससे वो जो पड़ा पड़ा खाना वो जहरीला हो जाता है. उसी में वो बबल्स पैदा होते हैं, जो जिसमें यानी हम खाना कई दफा खाते हैं, वर्जिश कम करते हैं, एक खाना पूरी तरह हजम होने से पहले हम और खा लेते हैं. जैसे मॉर्निंग में हमने पहले नाश्ता किया अच्छी तरह, दरमियान में फिर और खा लिया, दोपहर को फिर और खा लिया, तो असर में कुछ और खा लिया, दरमियान में कुछ और खाते रहते हैं. इससे मैदे में जो कई कई दिन पुराना खाना पड़ा बासी होकर जहरीला हो जाता है, पॉइजनस हो जाता है और फिर पॉइजनस होगा तो मुसलसल गैस पैदा करेगा. इससे फिर हमारे पेट में रम्बलिंग साउंड या बर्पिंग साउंड पैदा हो जाती है. सैर ना करने वाले के पेट में ज्यादा जल्दी गैस पैदा होती है. बहुत कम अगर हम खाएं और सिर्फ मुकम्मल भूख लगने की सूरत में खाएं, आराम से खाएं, चबा चबा के खाएं, इस्लामी तरीके से खाएं, तो उस सूरत में हमारे यहाँ मैदे में गैस पैदा नहीं होगी. यानी पहला खाना हजम हो जाए तो हम दूसरा खाना खाएं, तो ये बर्पिंग साउंड कभी नहीं आएगी, क्योंकि ऐसी साउंड है कि हम किसी जगह महफिल में बैठे तो हमें बहुत बुरा फील हो रहा होता है, हम इजी फील नहीं कर रहे थे कि हमारे मुंह मैदे से मुसलसल कोई आवाज आ रही हो. तो ये आज के 5 क्वेश्चन थे.
उम्मीद है आपको अच्छे लगे होंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।